बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज की जो वीडियो है ना टोयोटा पासो के ऊपर है। 2014 मॉडल है। उस गाड़ी की पिक नहीं है और एक सिलेंडर जो है वो मिस फायर भी कर रहा है, तो चेक कर लेंगे उसको। है जी वीडियो टोयोटा पासो की, तो देखते हैं उसमें क्या क्या इशू है, उस पर काम करते हैं। तो देखें वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। शुरू करते हैं जी गाड़ी का काम। ये जो गाड़ी है ये वही है जो लास्ट टाइम मैंने लगाई है वीडियो इको के ऊपर, जिसकी इको अर्निंग की लाइट ब्लिंक करती है और फॉल्ट बैटरी का है। आप अब हमने चेक करना है इस गाड़ी का, जो इस गाड़ी की पिक कम है और मिस फायरिंग है। तो करते हैं काम। अब ये जो गाड़ी है ये 1000 सीसी 3 सिलेंडर है। इस गाड़ी का एक सिलेंडर भी सही काम ना करे ना तो गाड़ी पिक नहीं लेगी, और ये गाड़ी मिस फायरिंग भी कर रही है, पिक भी ले रही है। और स्पार्क प्लग हमने इसके खोल लिए और टैबलेट का वजह इसका लीक है। स्पार्क प्लग चेंज होने वाले हैं। और ये वाला तो ऑयल आ रहा था। हाँ, इसके अंदर तो आएगा। सही। हाँ, और ये दो लीक भी हैं। तीनों लीक है। हाँ जी, तीनों लीक है। ये एक लीक नहीं है, मगर एक लीक नहीं है, हाँ। मगर ऊपर खत्म है। ऊपर से खत्म है। ठीक है। दिखा कहाँ आ रहा है यार, आ ही नहीं रहा। नज़दीक आ, नज़दीक आ। ये तीनों स्पार्क प्लग चेंज होने चाहिए। ठीक है। रोक उसको। ये लगा हुआ है XC 16 HR11। जी जी। ये भी आप लगा सकते हैं इसके अंदर, मगर इसके अंदर जो SC20 ज़्यादा बेहतर होता है, ज़्यादा वो जल्दी डैमेज नहीं होता। ठीक है। ये आप इसमें SC20 HR11 4 पॉइंट का फ़र्क है, मगर ये है कि ये लॉन्ग लाइफ होगा। ठीक तो है। ये हम चेंज करते हैं, कल चेक कर रहे थे। ठीक है जी। ठीक है। जी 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 पक्का हो गया इंशाल्लाह जी। दे रहे हैं। हाँ जी, दे रहे हैं। हाँ देखो ओके ये माशाल्लाह। 9000 पे ले जाएंगे इसको। हाँ जी, ये अब देखें आप। हाँ जी, माशाल्लाह। हाँ जी, मैंने बताया ना 40 से 50 लाख किलोमीटर के ही नहीं गए। सही। ठीक है। हाँ, तीनों हो गए। रेडी हो रहा है। चलो निकालो, पंप निकालो है। ठीक है। ओए, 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 ओए। चलो करो बस। देखो अंदर खोल। ओए होए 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 होए, इतना गंदा। देखे ना। ओए होए होए, कैटलाइटिक की क्या हालत है। कैटलाइटिक बिल्कुल गंदा है। सही गन्ना हुआ है। हाँ, इंजन क्या करे बेचारा। पंप का सिर्फ यही फिल्टर है भाई। उधर भाई कमेंट किया है कि यार के फ़िल्टर जो है ये आपने और साफ़ ही नहीं किया। अब इस 500 जो 14-15 मॉडल है ना, इसके अंदर यही आता है फिल्टर, बस सिर्फ ये फ़िल्टर है, और इसके अलावा इसका कोई फ़िल्टर नहीं है। ये लाइन सीधी जा रही है और यहाँ से बाहर जा रहा है पेट्रोल। ठीक है, इसका फ़िल्टर कोई नहीं। और ये तो बिल्कुल चौक पड़ा हुआ है ना। देख रहे हैं, बिल्कुल चौक है, ये चेंज करना चाहिए। अब इस गाड़ी का ना कोई काम ही नहीं हुआ। कैटलाइटिक गंदा पड़ा हुआ है, फ्यूल फिल्टर जो है चूहा का हम नया डाल रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। स्पार्क प्लग एक शार्ट है, दो बिल्कुल ख़राब हैं, वो हम चेंज कर रहे हैं। तो जब गाड़ी का काम हो जाता है डिले ना, फिर चीज़ें चेंज करनी पड़ती है। जैसे जैसे कि ये फिल्टर भी चेंज किया आप। अब हम उसका फ्यूल पम्प का जो प्रेशर है वो चेक कर लेते हैं। फ्यूल पम्प का जो प्रेशर है वो ओके है, होल्ड भी ओके है और प्रेशर भी ओके है। तो एक भाई ने जो है कमेंट्स किया है व्हाट्सएप पे कि मंसूर भाई फ्यूल गेज जो है वो हम कैसे बनाएं, टायर प्रेशर वाली गेज को हम फ्यूल गेज बना सकते हैं। मैंने वो कहा है कि ये वाली गेज लें, ये इंतहाई सस्ती है, ये आपको इजीली ऑनलाइन मिल जाएगी।
और ये इसका टेम्पर्ड कवर ध्यान नहीं देखें आप, सारा टूटा हुआ है, जिसकी वजह से सारा इंजन का ऑयल प्लग के अंदर जा रहा है और साइडों से लीक हो रहा है। ये आप देखिए, ये खुश्क है और ये ऑयल से गिला हुआ है। 2 नंबर सिलेंडर के अंदर ऑयल जा रहा था बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से सिलेंडर प्लग शॉर्ट हो रहा था। अब आप इस गाड़ी के अंदर कोई चीज़ इग्नोर कर सकते नहीं हैं, आप सब चीज़ें चेक करेंगे। जैसे कि इसके फ्यूल इंजेक्टर हैं, इसको हम अल्ट्रासोनिक करेंगे, ऑक्सीजन को अल्ट्रासोनिक करेंगे और उसके बाद इनको टेस्ट भी करेंगे मशीन के ऊपर कि ये तीनों के तीनों सेम फ्यूल दे रहे हैं। क्योंकि हम लोगों ने जो चेक किया है वो 2 नंबर सिलेंडर मिस फायर कर रहा है और ये इसका एयर इनटेक बार आ गया है, तो हमने कोई चीज़ छोड़नी नहीं है। अब एयर इनटेक के अंदर इतना कार्बन है, आप देखें कार्बन की इंतहा है, क्योंकि कभी खुला कभी साफ़ ही नहीं हुआ। अब इतना कुछ गंदा होने के बाद इंजन बेचारा 1000 सीसी क्या करे। अब ये इसकी क्या कहते हैं, ईजीआर लाइन है, कार्बन से भरी हुई है, ये देखें इसके अंदर कितना कार्बन, बाहर खोल ली है, बाहर निकाल ली है। अब ये एक लाइन खोलने के लिए आपको 3 चीज़ें खोलनी पड़ती हैं, टेम्पर्ड कवर जैन, एयर इनटेक, थर्ड बॉडी और फिर जाके ये लाइन जो है ये खुलती है। और इसको साफ़ नहीं करेंगे तो आपको ज़रा मज़ा नहीं आया गाड़ी की ड्राइव का कि यार ट्यूनिंग करवाई है और फ़ायदा नहीं हुआ। तो मेरा यही मकसद होता है वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन मिले हर एक गाड़ी की, स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ की कि क्या सूरत हाल थी गाड़ी की। ये 1,50,000 के 1,80,000 किलोमीटर चली हुई है, ओवर हो गई है और इसका गियर भी गंदा है। गाड़ी वाला अभी गियर नहीं चेंज करवा रहे, कह रहे बाद में चेंज करवाऊँगा। और ये कैटलाइटिक जो है साफ़ हो रहा है कैट वाश लिक्विड से। इस तरीके से हम साफ़ करते हैं कैटलाइटिक, तो 30 से 40 हज़ार या 40 से 50,000 किलोमीटर गंदा नहीं होता, बशर्ते फ्यूल फिल्टर साफ़ किया हो तब। अगर फ्यूल फिल्टर गंदा है फिर कैटलाइटिक किलोमीटर की कोई गारंटी नहीं है कि दोबारा कब गंदा हो जाए। ये आप देख रहे हैं अभी कार्बन नहीं आ रहा, थोड़ी देर हम इसको छोड़ देंगे कैट वाश लिक्विड को, फिर जब हम पानी से इसको वॉश करेंगे तो फिर काम नहीं लगा। अब हम करेंगे पानी से वॉश, ये हम करते हैं कम से कम 10 मिनट बाद। अब आप देखेंगे नीचे कितना ट्रे में कार्बन आ रहा है कैटलाइटिक से निकल के, देख रहे हैं आप पूरी ट्रे भर गई है कार्बन के साथ। कैटलाइटिक काफ़ी गंदा था इसका। अब आपको दिखाते हैं कैटलाइटिक साफ़ करने के बाद क्या सूरत हाल है इसकी। ये आप देखें ये साफ़ हो गया जी, ये बिल्कुल साफ़ हो गया माशाल्लाह। फॉल्ट मैंने आपको बता दिया इस गाड़ी का। फॉल्ट जो था इसका वो कैटलाइटिक चौक था, फ्यूल फिल्टर बिल्कुल चौक था, मैंने चेंज किया और सिलेंडर नंबर 2 का जो प्लग था वो शॉर्ट था, स्पार्क प्लग ख़त्म थे, मैंने चेंज किए और EGR एयर इनटेक का मुकम्मल क्लीन करके लगा दिया, सारी फिटिंग कर दी। तो जब भी आप देखें गाड़ी की पिक नहीं है, उसकी मिस वायरिंग हो रही है, तो आप सबसे पहले स्पार्क प्लग खोल लें, वो चेक कर लें। जैसे ही हमने स्पार्क प्लग की हालत बुरी देखी तो भी गाड़ी को हमने खोलने का सोचा। जब खोला तो वाकई ही कैटलाइटिक चोक, एयर इनटेक चोक, फ्यूल फिल्टर गंदा इसका बिल्कुल चोक पड़ा हुआ है, EGR लाइन चोक है। तो इसलिए स्पार्क प्लग जब बिल्कुल ख़राब हुए हों तो ये चीज़ सारी लाजमी चेक कर लिया करें और काम करने के बाद गाड़ी को कंप्यूटर स्कैनिंग लाजमी कर लिया करें और चेक कर लिया करें, ताकि अब गाड़ी की क्या सूरत हाल है। इस टाइम गाड़ी के RPM हाई है क्योंकि टेम्परेचर लो है। जैसे ही टेम्परेचर हाई होगा तो RPM इसके लो हो जाएंगे। देखें टेम्परेचर हाई हुआ, RPM इसके लो हो गए। तो इस टाइम गाड़ी माशाल्लाह बिल्कुल ओके है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज़ पढ़ना कैम करें, दोस्ती पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।